इज्जत अल्लाह देता है, वतुइज्जु मन तशाउ वतुज़िल्लु मन तशा। और जब रब किसी को रुसवा करना चाहे, मेरे नबी पाक फरमाते हैं, फिर कोई दुनिया की ताकत उसे इज्जत दे सकती, फिर दोबारा वो अपनी इज्जत पे बहाल हो सकता, और जिसे अल्लाह इज्जत दे उसे कोई रुसवा भी नहीं कर सकता।